जय हिंद। आज कुछ महत्वपूर्ण जो है सो जीवन पर चर्चा करेंगे। महत्वपूर्ण जीवन मतलब ये जो 24 घंटा है यही हमारा जीवन है। हम 24 घंटा पर ही चर्चा करेंगे, घड़ियों पर ही चर्चा करेंगे। अब कहावत में है कि रात गवाई सोई के, दिवस गवाई खाई के, हीरा जन्म अनमोल था और कौड़ी बदले जाए। रात तो लोग सो करके गवा देते हैं और दिन खा पी करके गवा देते हैं, और ये हीरा जैसा जन्म जो कि मनुष्य के रूप में लिए है, ये कौड़ी के रूप में बदलते जा रहा है। वैल्यू ऑफ टाइम, समय का महत्व है। समय एक ऐसी प्रकृति है जो आप कुछ भी करते हैं, चाहे आप जागे हैं, सोए हैं, कुछ करते हैं, नहीं करते हैं, ये गुजरते जा रहा है। ये जो टिक टिक की आवाज़ आ रही है, ये घड़ी नहीं है, ये हमारा जीवन है। ये आपका जीवन की प्रकृति है। आप चाहे जो करें, आप चाहे जिंदा हैं, मरे हैं, कुछ भी है, ये आगे बढ़ते जाता है। और समय को आप कभी भी पीछे मोड़ नहीं सकते हैं। अगर आपको खुश रहना है, अगर आपको खुश रहना है तो इन समय को महत्व को समझना पड़ेगा। अगर आप खुश हैं तो ये 24 घंटा आप कैसे गुजर जाएगा आपको पता नहीं चलेगा। खुश मिजाज वाले इंसानों के लिए ये 24 घंटा काफ़ी छोटा होता है, लेकिन जिसका जीवन और जो दुख है उसका जीवन काफ़ी लंबा होता है। इसलिए इन मिजाजों को हमेशा खुश करके ही रखना चाहिए, ताकि हर सिचुएशन में यही अनुभव होता है कि मेरा आज जो है सुबह 24 घंटा बहुत जल्द ही गुजर जाता है। याद रखिएगा, अगर मिजाज खुश हो, जीवन अगर खुशी से बिताना है तो आपकी आयु बहुत छोटा लगेगा। अगर आप एक दिन भी दुख है तो एक दिन भी एक महीना के बराबर लगेगा। इसलिए जैसा लगे आप लोगों को, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। तब तक के लिए